हाय दोस्तों, फिर मैं लेके आया हूँ अपने बजीर को लेकर, पैरट को लेकर। आप देख सकते हैं आज मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ क्योंकि आज मेरे बजीर ने फिर से 2 चिक्स ले किए हैं। आप देख पा रहे होंगे वो मटकी में 2 छोटे-छोटे बच्चे दिख रहे होंगे और आपको देख कर अच्छा भी लग रहा है। मैं तो बहुत खुशी हूँ कि मेरे फिर से बजीर ने 2 चिक्स दिए हैं और अभी और 2 अंडे हैं उसमें। देखते हैं उसमें से क्या पैरट्स निकलते हैं या नहीं। ये देख लीजिए उन दोनों के मम्मी पापा है, बड़े खुश है वो लोग।